काय मुख्यमंत्री मम्मा इस सावन के महीना में आप गैस सिलेंडर कितने में दे रहे? रसोई गैस 450 रुपया में। 450 में? काय मोदी जी इन मम्मा ने गैस सिलेंडर इतना सस्ता काय कह दो? सिर्फ चुनाव जीतने के लिए। चुनाव जीतवे के लाले मोदी जी अगर की जा बात हम पूरी जनता में लुक दे तो कमर तोड़ देंगे।